तो हे गाइस, मेरा नाम सचिन दुबे और मैं ब्लॉग बनाता हूँ। मेरे ब्लॉग चैनल का नाम है सचिन दुबे ब्लॉग्स, जिसपे मैंने ये बोया MM1 का अनबॉक्सिंग वीडियो डाला हुआ है, जिसपे आप जाके देख सकते हैं कि अनबॉक्सिंग कैसे मैंने की और इसमें क्या क्या मिलता है आपको, क्या कैसे फीचर हैं, कैसी वॉइस क्वालिटी इसकी आती है, मैंने पूरा वीडियो में बताया हुआ है। तो मैं इस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाले दे रहा हूँ, तो आप जरूर जाके देखिए जाके और कमेंट करके जरूर बताइए कि मैंने आप जाके वीडियो देखा था, तब मैं आपके चैनल पे आया हूँ। तो थैंक यू, और जरूर जाइएगा वीडियो को देखिए जाके, तो वहाँ पे आपको पूरा क्लियर हो जाएगा बोया MM1 क्या है, कैसे काम करता है, क्या क्या इसमें निकलता है और कितना अच्छा है। थैंक यू।